कैसे हैं आप सब। मैं शिल्पी आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे चैनल श्रीजीत व्लॉग्स में। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कुछ होम रेमेडीज कोल्ड एंड कफ के लिए। आज मैं उसी होम रेमेडीज की एक DIY वीडियो लेके आई हूँ। नाउ लेट्स गेट स्टार्टेड। मस्टर्ड ऑयल एक मैजिकल रेमेडी की तरह वर्क करता है जब भी आपके बच्चे को ठंड लग गई होती है उस वक्त। मस्टर्ड ऑयल एक बहुत ही एक पुराना रेमेडी है जो आप कभी भी है ना अपने घर में है ना इसको आराम से बना के यूज़ कर सकते हैं। आपको क्या करना है, एक कटोरी लेना है, उसको गैस के ऊपर रख देना है और 3 से 4 चम्मच इतना ऑयल उसके अंदर ले लेना है और उस ऑयल को आपको हल्का हल्का करके थोड़ा सा गरम करना है। जैसे वो गरम हो जाए, ये देखिए मैंने कलौंजी डाल ली है थोड़ी सी। अगर 3 से 4 चम्मच ऑयल है तो आधा चम्मच कलौंजी, आधा चम्मच ये है अजवाइन। अजवाइन बहुत ही गर्म इफ़ेक्ट देता है ऑयल में, जो बहुत अच्छे से सर्दी के ऊपर वर्क करता है। जैसे थोड़ा सा वो क्रैकल जैसे आवाज़ें आएगी, आपको ये देखिए मैंने 4-5 लहसुन इस तरह से काट लिए, उसको आपको डाल देना है। अब आपको गैस को बंद करके इस ऑयल को अच्छे से ठंडा कर देना है। उसके बाद उस ऑयल को छाँक लेना है। जब भी आप अपने बच्चे की मालिश करें, उसको आप हल्का से गर्म करके अच्छे से बच्चे की मालिश में, बैक में, उसके चेस्ट पे, उसके पाम्स पे, उसके लेग से मालिश करें। अब नेक्स्ट है, हम बनाएंगे होममेड विक्स। होममेड विक्स को आप कभी भी यूज़ कर सकते हैं, कैरी भी कर सकते हैं अपने साथ। जब भी आपके बच्चे को ठंड लग जाए, आपको उसको उसके बैक पे और चेस्ट पे अच्छे से लगा देना है। आपको इस तरह से एक बर्तन ले लेना है, उसके अंदर आपको 2 चम्मच इतना घी डालना है। इस रेमेडी को बनाते वक्त आपको ध्यान रखना है कि गैस का जो फ्लेम है वो बिल्कुल लोअर साइड पे हो, ज़रा भी हाई फ्लेम नहीं होना चाहिए। जैसे घी एकदम हल्का सा गर्म हो जाए, आपको 3 कपूर डाल देना है। 3 से 4 कपूर आप डाल दीजिए और इस कपूर के गलने का वेट कीजिए। आपको इस बात का पूरा ध्यान रखना है कि गैस जो है वो एकदम ही लो फ्लेम पर रहो। और ये देखिए धीरे धीरे ये जो कपूर है गल रहे हैं। जैसे ही कपूर अच्छे से मेल्ट हो जाएंगे, आपको इसको एक कटोरी में साइड में डाल देना है और उसको अच्छे से ठंडा कर देना है। जैसे ही ठंडा हो जाए, आपको एक एयर टाइट डब्बे में इसको स्टोर करके रख देना है। तुलसी एक बहुत ही ओल्ड एज रेमेडी है। हमें तुलसी का रस बनाने के लिए हमें ये तुलसी का प्लांट है, इसमें से हम फ्रेश कुछ तुलसी के पत्ते हम निकाल लेंगे। ये देखिए मैंने कुछ तुलसी के पत्ते ऐसे अलग से निकाल लिए हैं। अब हम इसको अच्छे से पानी में धोएंगे और 10 मिनट के लिए भिगो के साइड में कर देंगे। 10 मिनट जितना हो चुका है। अब देखिए ये हम कूटनी ले लेंगे, इसके अंदर हम कूटेंगे इसको। 10 मिनट हो चुके हैं और हम अब अच्छे से ये जो पत्ते हैं उनको अच्छे से हाथ से हम लोग थोड़ा सा मसल लेंगे, तो इसका जो एक्स्ट्रा सा जो धूल है वो अच्छे से पानी में निकल जाएगा। क्योंकि हम ये अब हमारे छोटे से बच्चे के लिए बना लें, इसलिए हमें उसकी साफ़ सफाई का ध्यान रखना ज़रूरी है। हम अच्छे से इसको निचोड़ के फिर हम ये देखिए कुटनी में मैं डाल दूँगी। अब हम ये देखिए थोड़ा सा अदरक ले लेंगे, एकदम छोटा सा अदरक लेंगे, ज़्यादा नहीं। अब इसको हम अब अच्छे से कूटेंगे, एकदम मैश हो जाए तब तक हमें इसको अच्छे से कूट लेना है, एकदम बहुत ही अच्छे से। इसका रस है ना धीरे धीरे बाहर निकलना चाहिए। अच्छे से कूट लीजिए इसको, जितना अच्छे से कूटेंगे उतना ही अच्छा होगा। अब ये देखिए हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल देंगे, एकदम है ना 1 टीस्पून जितना। अब वापस से इसको अच्छे से कूटेंगे। अब हम वापस से इसके अंदर थोड़ा सा और पानी डाल देंगे, जिससे इसका रस जो है वो अच्छे से बन जाएगा। ये देखिए मैंने और पानी डाल दिया, अच्छे से कूटेंगे। अब हम इसको छाँक लेंगे, जिससे इसका जो रस है वो अलग हो जाएगा। ये देखिए 2 चम्मच जितना रस निकल चुका है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे थोड़ा सा हनी, इधर 1/4 टीस्पून जितना ही हनी है। थोड़ा सा हनी ऐड कर देंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये एक बहुत ही इफ़ेक्टिव होम रेमेडी है, छोटे बच्चों से लेकर बड़े बच्चों तक आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। छोटे बच्चे जो 8 महीने से ऊपर के बच्चे हैं,
आप उनके ऊपर ये होम रेमेडी यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है आपको। लेकिन छोटे बच्चे हैं, 8 महीने के ऊपर के बच्चे हैं, तो 2 चम्मच जितना ही आपको उनको देना है, उससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं। अब ये देखिए मैंने गैस को ऑन कर दिया है। अब ये कटोरी में उसके ऊपर रख दूँगी। उसको हमें हल्का सा गर्म करना है, ज़्यादा नहीं, एकदम हल्का सा 10-20 सेकंड के लिए। ये देखिए हल्का सा गर्म हो गया है। अब आपको ये अपने बच्चों को पिला देना है। 2 चम्मच से ज़्यादा छोटे बच्चे को नहीं पिलाना। 8 महीने के ऊपर के बच्चे को, ध्यान रखिए 8 महीने के नीचे के बच्चे के लिए आपको ये रेमेडी यूज़ नहीं करनी है। अब हम बनाएंगे जायफल का पेस्ट। जायफल भी एक बहुत ही अच्छा होम रेमेडी है जब कफ और कोल्ड की बात आती है। जायफल जो है वो बॉडी में एक हीट क्रिएट करता है। आपको ये जो पेस्ट है वो बच्चे के पाम पे, उसके हाथों पे, बैक पे, चेस्ट पे यूज़ कर सकते हैं। 6 महीने के ऊपर के बच्चों के लिए ही आप ये रेमेडी यूज़ करें। मेरे पास सिलबट्टा नहीं है, लेकिन अगर आपके पास सिलबट्टा है तो आप उसके ऊपर ये अच्छे से कर सकते हैं। मैंने अभी चॉपर ले लिया है, उसके ऊपर मैंने 1 चम्मच इतना पानी ले लिया है। अब मैं ये जो जायफल है उसको अच्छे से घिसूँगी जब तक इसका पूरा अच्छे से पेस्ट नहीं बन जाता। अगर आपके पास चॉपर भी नहीं है, सिलबट्टा भी नहीं है, तो आप कूटनी भी यूज़ कर सकते हैं। उसके अंदर आप जायफल को अच्छे से कूट लीजिए और पानी से थोड़ा अच्छे से और अच्छे से कूट लीजिए और उसको यूज़ कीजिए। नेक्स्ट है हल्दी वाला दूध। ये एक बहुत ही ओल्ड एज रेमेडी है। 8 महीने के ऊपर के बच्चों को आप ये दे सकते हैं। आपको क्या करना है, उनका जो दूध है उसके अंदर आपको 1 चुटकी जितना हल्दी जो है वो मिक्स कर देना है। हल्दी बहुत ही एक अच्छा इफ़ेक्टिव होम रेमेडी है जो आपके बच्चे के कफ एंड कोल्ड पे बहुत अच्छे से इफ़ेक्ट करेगा। ये क्या करेगा, म्यूकस को अच्छे से गला देगा और जो कफ है वो बच्चे की जो पॉटी है उससे निकल जाएगी। ये देखिए मैंने भी अपने बेबी को दिया था। आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आया देन प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल श्रीजित व्लॉग्स। थैंक यू।